back from the dead. Back from the dead. क्या बोलते हैं भाई लोग, सब खैरियत? भाई ये माशाल्लाह हंसा तर गुलाबी बच्चा है। इसकी जो डिटेल है, ये 10 तारीख को भी 4 महीने का हो रहा है और बहुत नायाब चीज़ है माशाल्लाह। ये आप लोग देख ही रहे होंगे। और इसका जो वेट है 25 किलो करीब वेट रहेगा और ये बाटल से दूध पीता है। अभी जो इसकी माँ थी, ये बच्चा जब क्रॉस हुआ, ये हमारे जो हंसा था माशाल्लाह उसकी ब्रीड है ये। लेकिन इसकी माँ बच्चा जनने के बाद 7 दिन के बाद ख़त्म हो गई थी, तो इसको हमने बाटल से दूध पिलाया है माशाल्लाह। बाटल से दूध पिला करके इसको अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इस पोजीशन पे करवाया है कि ये आप लोगों के सामने आया माशाल्लाह। ये पूरा अंगार गुलाबी आएगा बच्चा, पूरा गुलाबी है माशाल्लाह, देख सकते हैं आप लोग। ये इसके मोम वाले दोनों सींग हैं, ये देखिए आप मोम वाले सींग इसके फुल क्वालिटी में है माशाल्लाह ये। और जिस भाई को भी पसंद आ रहा है और जो भी भाई लेना चाह रहा है वो मुझे कॉल करे और मुझे बतलाए कि अज्जू भाई ये चीज़ मुझे चल रही है, तो इंशाल्लाह ताला बिल्कुल उसको मिलेगी। और जो भी भाई लेता है तो इसको बाटल से ही दूध पिलाना पड़ेगा भाई, क्योंकि ये दूध से ही जानवर चलेगा। ये दूध तो इसको पिलाना ही पड़ेगा अपन को। और इसको बाई मिलाल जो है आपको 3 ml डालना पड़ेगी बाई मिलाल इसके अंदर। और ये जो है दाने में जो अपने चने की दाल होती है, ये चने की दाल खाता है माशाल्लाह। 200 ग्राम करीब दाल खाता है ये। 200 ग्राम आप वो दाल देना है इसको। और बाकी आधा लीटर दूध पीता है ये, आधा लीटर आप दूध पिलाइए इसको। और पत्ता भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा खाता है ये पत्ता। तो ठीक है भाई लोग, देखिए और आप मुझे बताइए मेरा हंसा बच्चा आप लोगों को कैसा लगा। दुआ की दरख्वास्त और लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलना। अल्लाह हाफिज़।